पटाखे फोड़ रही है भाई। हेलो गाइज, वेलकम टू माय व्लॉग, माय चैनल। भाई जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट सब्सक्राइब कर दो भाई। भाई साउंड सुन नहीं सकते हो भाई। अपन ने भाई फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा दिया, वापस रिटर्न। आवाज़ भी सुनाएंगे भाई आपको और साथ में इसका रिव्यू भी देंगे। रुक के एक जगह तो चलते, लेट्स गो। साउंड सुन नहीं सकते हो भाई। भाई साउंड चेक, बहुत ही लाउड और एक्रापॉविक का फुल सिस्टम है भाई। बारिश भी हो रही है और हल्की हल्की बारिश भी हो रही है और भाई धूप भी है। तो चलो चलते हैं भाई इधर नदी। भाई साउंड सुन नहीं सकते हो भाई, क्या लाउड आ रहा है भाई। और डीबी किलर भी डाला हुआ है भाई, तो डीबी किलर के साथ वाला साउंड है भाई। तो पहले थोड़ी देर भाई साउंड चेक करो, उसके बाद में इसका रिव्यू वगैरह बताएंगे और पूरा सिस्टम बताएंगे, फुल सिस्टम के कौन सा लगाया और कैसा है, और आपको भी लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए डोमिनार में, वो चेक करो। पहले साउंड चेक करो तुम, फिर उसके बाद में देखना कि डोमिनार में ये साउंड लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। साउंड चेक ब्रो, साउंड चेक। भाई फटाके फोड़ रही है। देख लो भाई, साउंड बाइक पे साउंड आती है भाई, पब्लिक रिएक्शन ऐसे मुड़ मुड़ के देखती है कि भाई कौन सी बाइक जा रही है। ऐसे गाँव में तो कोई सुपर बाइक है नहीं है, वरना किसी के पास होती है, बहुत मुश्किल से होती है रेयर केस में। तो भाई 400 सीसी भी उनके लिए भाई सुपर बाइक से कम नहीं है। तो भाई ये है एक्रापॉविक का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट है भाई, पूरा बैंड पाइप के साथ मैंने लगाया हुआ है। और देख ही चुके होगे कि डोमिनार में लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। भाई ऑसम है भाई, तुम साउंड के साथ चलोगे ना भाई, एक अलग ही फील आता है भाई साउंड के साथ। बिना साउंड के अगर तुम डोमिनार को लेके चलोगे तो ऐसा लगेगा बस भागने वाली मशीन है, साउंड मशीन नहीं है। और डोमिनार में भाई ये देख ही सकते हो भाई, साउंड आपने सुना ही होगा, चेक कर दिया होगा साउंड कि भाई कैसा आ रहा है। तो आप भी अगर लगाना चाहते हो, अगर तुम्हारा मूड है कि भाई मुझे भी डोमिनार में साउंड लगाना है 250 में या 400 में साउंड लगाना, ये भाई 400 है, तो 200 में भाई इससे थोड़ा सा कम आएगा साउंड, लेकिन साउंड भाई परफेक्ट आएगा। और साथ में डीबी किलर वगैरह यूज़ करा करो, ताकि मतलब बुलेट वाला साउंड नहीं दे। नहीं तो भाई बिना डीबी किलर के तो तुम बुलेट वाला ही साउंड सुनोगे कि ये भाई 3-4 दिन से तो बस बारिश ही हो रही है, बारिश ही हो रही है भाई 3-4 दिन से। तो कहीं बाहर वगैरह नहीं जा सके, तो घर पे बैठे बैठे बस करे क्या, तो वापस फुल सिस्टम डाल दिया इसमें। तो चलते हैं वापस घर की तरफ भाई। मौसम वगैरह तुम चेक करो भाई, और साउंड भी चेक करो साथ साथ में, कैसा साउंड दे रहा है भाई। पटाखे फोड़ रही है भाई। भाई बहुत ही जल्दी मेरा स्कूल रिएक्शन पे वीडियो आने वाला है,
जब मैं स्कूल में ऐसी मतलब छुट्टी के टाइम जाऊँगा और उनका रिएक्शन लूँगा, क्या रिएक्शन होता है विद भाई एग्जॉस्ट के साथ। यही एग्जॉस्ट रहेगा अपना और साथ में भाई रिएक्शन होगा अपना। तो देखते हैं भाई, बहुत जल्दी आने वाला है। तुम भी सब्सक्राइब कर दो भाई, और आती भाई नोटिफिकेशन मिल जाएगा तुम्हें, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो भाई। तो चलते हैं भाई, लेट्स गो। साउंड चेक करो भाई, साउंड चेक करो। तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब करो भाई, बहुत जल्दी रिएक्शन वीडियो आने वाला है भाई। भाई नदी देख ही लो भाई। अगर गाँव में तुम नहीं रहते हो, सिटी में रहते हो, तो भाई नदी देख लो भाई, ऐसी नदी है हमारे इधर। तो चलो इसी के साथ अपना व्लॉग होता है ख़त्म।